राजगढ़ कस्बे के माचाड़ी सड़क मार्ग पर स्थित भौरंगी गौरक्षा धाम के समीप एक निजी आईटीआई के पास घायल पड़े राष्ट्रीय पशु मोर को पशु पक्षी प्रेमी समाजसेवी एवं बालिका कर्मचारी जुगनू तंबोली ने राजगढ़ के पशु चिकित्सालय में उपचार कराकर क्षेत्रीय वन अधिकारी दीपक मीणा को सौंपकर नेतृत्व निभाया। घायल राष्ट्रीय पक्षी मोर की रक्षा करने के साथ उपचार कराकर वन विभाग के अधिकारियों को सौंपे जाने की पर्यावरण एवं पशु पक्षी प्रेमियों सहित लॉयंस क्लब अध्यक्ष खेम सिंह आर्य एवं लॉयन मदन लाल शर्मा, भाजपा के महामंत्री अजय यादव ने भूरी प्रशंसा करते हुए सभी को ऐसे कार्य में सहयोग करने की अपील की है।